हेलो वेलकम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अल्केमिस्ट टाइम। और आज हम दिखाएंगे आपको ये है सल्फ्यूरिक HCl कंसनट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड। इसमें जब मेटल मिलाते हैं, जैसे जो मेटल हाइड्रोजन से ऊपर सिचुएटेड है रिएक्टिव सीज के अंदर, जब वो एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो हाइड्रोजन गैस रिलीज करते हैं। और हाइड्रोजन गैस रिलीज करते की पहचान कैसे होती है? जब उसके फ्लेम के सामने लाते हैं तो वो पॉप साउंड देती है, इट क्रिएट्स पॉप साउंड। तो मैं आपको अभी आपके सामने दिखाता हूँ। इससे मैग्नीशियम मेटल डालना है उसके अंदर जो कि इससे ज़्यादा रिएक्टिव है। ये देखिए किस तरह गैस निकलती है, पहचान पॉप साउंड होता है और पॉप साउंड आएगी। तो ये पता चलता है हमारी जो गैस है कि हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है।